यूपी में कुशीनगर जिले के कसया तहसील स्थित साखोपार गांव के खेतों में नदी जैसा दृश्य। पिछले 4 दिन से हो रहे भारी बरसात की वजह से साखोपार सहित बोहरापुर, भिक्खू छपरा, जिगना, दुर्गौलिया के किसानों द्वारा रोपाई की गई सैकड़ों एकड़ धान की फसल जलमग्न हो गई है। बड़े शौक से, लगन से किसान चंद दिन पहले अपने धान की रोपाई किए थे, लेकिन घनघोर बरसात के तांडव ने किसानों की गाढ़ी कमाई को पानी में मिला दिया।